यहाँ पर अगर आप देखें सबसे पहले काबा इस तरह से एक मिट्टी का टीला था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा कुछ इस तरह से बनाया था जिसकी छत भी नहीं थी और 2 दरवाज़े थे। एक दरवाज़े से एंटर होते थे और दूसरे दरवाज़े से बाहर निकलते थे। फिर कुरैश के ज़माने में काबतुल्लाह को कुछ इस तरह से बनाया गया और कुछ काबा का हिस्सा बाहर छोड़ दिया गया। इसे हतीम कहते हैं, ये भी काबतुल्लाह का हिस्सा है। फिर अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हुकूमत आई तो उन्होंने काबा उसी तरह से बना दिया जिस तरह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में था, यानी कि 2 दरवाज़े। फिर हज्जाज बिन यूसुफ ने दोबारा उसी तरह से काबा बना दिया जिस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में था। सल्तनत उस्मानिया के दौर में काबतुल्लाह को इस तरह से बनाया गया, लेकिन काबा की दीवार को कुछ बुलंद किया गया। फिर आजकल जो काबतुल्लाह बना हुआ है ये सऊदी हुकूमत के दौर में बना है 1997 के अंदर। तो आप देख सकते हैं कि काबतुल्लाह किस तरह से ऊँचा है। इस काबतुल्लाह की ऊँचाई जो है 15 मीटर है, जो सल्तनत उस्मानिया के दौर में ऊँचा किया गया था, आज भी उसी तरह से ऊँचा है।